वेलकम बैक टू माय चैनल सेलर्स एंड द सीज फ्रेंड्स. इन दिस वीडियो आई विल डिस्कस क्वेश्चंस व्हिच हैव बीन आस्क्ड इन सीओसी रिवैलिडेशन कोर्स फॉर इंजीनियर्स. दिस इज सेकंड पार्ट. इफ यू हैव नॉट वॉच्ड फर्स्ट पार्ट प्लीज गो एंड वॉच फर्स्ट पार्ट. फ्रेंड्स प्लीज सब्सक्राइब टू माई चैनल बिफोर स्टार्टिंग. Question 1. The tappet clearance between the rocker arm tappet and exhaust valve stem is excessive, then option A, the valve will open early and close later. Option B, the valve will open later and close early. Option C, the valve will open and close later. Option D, the valve will open and close early. So answer will be B, the valve will open later and close early. Question 2. The crankcases of many diesel engines are kept under a slight vacuum to option A, reduce the risk of explosion, B, improve fuel economy, C, increase the air charge velocity, and D, all of the above. Answer will be A, reduce the risk of explosion. Question number 3. Appointment of designated person ashore is requirement under which of the following instrument? Option A, ISM code. Option B, ISPS code. Option C, STCW code. And option D, Marpole 7378. Answer is A, ISM code. Question number 4. A fire in electrical generator is considered to be option A, class A, option B, class B, option C, class C, and option D, class D. Answer is C, class C. Question number 5. In any diesel engine closed freshwater cooling system, the lowest pressure exists at option A, jacket water outlet. Option B, cooling water pump outlet. Option C, heat exchanger outlet. Option D, expansion tank atmospheric vent. Answer will be D, expansion tank atmospheric vent. Question number 6. Territorial water is similar to option A, contiguous zone. Option B, continental shelf. Option C, exclusive economic zone. Option D, all of the above. Answer will be B, continental shelf. Question number 7. The effect of excessive tappet clearance is option A, valve hammering, change in timing of exhaust with more side thrust causing greater wear between stem and booth. Option B, loss in compression, poor combustion, improper mixing of fuel and air, and gas leakage due to improper closing of valve. Option C, increased engine efficiency as expansion can take place for a longer duration and less energy wasted with the exhaust gases. Option D, turbocharger surging, loss of rotation of valve spindle, and high exhaust temperatures. Answer will be A, valve hammering, change in timing of exhaust with more side thrust causing greater wear between stem and booth. Question number 8. Where can painting arrangements be found on the ship? Option A, aft. Option B, forward. Option C, bottom. Option D, superstructure. Answer will be forward. Question number 9. Where is dashboard used? Option A, tachometer. Option B, anemometer. Option C, colonometer. Option D, none of the above. Answer will be B, anemometer. Question number 10. Any steering gear system alarm can only be successfully acknowledged from
ऑप्शन ए ब्रिज, ऑप्शन बी इंजन कंट्रोल रूम, ऑप्शन सी स्टीयरिंग कंपार्टमेंट, ऑप्शन डी शिप्स ऑफिस। आंसर विल बी बी इंजन कंट्रोल रूम। क्वेश्चन नंबर 11। द SCR प्रोटोटाइप अचीव्ड एन -% रिडक्शंस ऑफ एनॉक्स एमिशंस ओवर द सेम इंजन विदाउट SCR। ऑप्शन ए 78%, ऑप्शन बी 80%, ऑप्शन सी 85%, ऑप्शन डी 90%। आंसर विल बी 90%। क्वेश्चन नंबर 12। टाइप्स ऑफ कोरोजन इन फ्रेश वाटर ऑफ डीजल इंजन। ए स्ट्रेस, बी हॉट कोरोजन, सी बाइमेटेलिक एंड डी सिलेक्टिव फेज कोरोजन। आंसर विल बी डी सिलेक्टिव फेज कोरोजन। क्वेश्चन नंबर 13। वायोलेंट फ्लेम एंड हैवी ब्लैक स्मोक इज टिपिकल ऑफ विच सॉर्ट ऑफ फायर। ऑप्शन ए वुड फायर, ऑप्शन बी पेपर फायर, ऑप्शन सी फ्यूल ऑयल फायर एंड ऑप्शन डी इलेक्ट्रिकल फायर। आंसर विल बी सी फ्यूल ऑयल फायर। नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 14। द सिक्योरिटी ड्रिल कैन बी कंडक्टेड। ऑप्शन ए ऑन फोन कॉल, ऑप्शन बी ऑन ईमेल, ऑप्शन सी एज अ सर्कुलर टू ऑल, ऑप्शन डी एज अ कॉम्बिनेशन विथ अदर एक्सरसाइजेज हेल्ड सच एज सर्च एंड रेस्क्यू एक्सरसाइज। आंसर विल बी डी एज अ कॉम्बिनेशन विथ अदर एक्सरसाइजेज हेल्ड सच एज सर्च एंड रेस्क्यू एक्सरसाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 15। विच टाइप ऑफ रिले इन ऑयल डैशपॉट इज यूज्ड। ऑप्शन ए थर्मल रिले, ऑप्शन बी मैग्नेटिक रिले, ऑप्शन सी ओवरलोड रिले, ऑप्शन डी अंडर वोल्टेज रिले। आंसर विल बी सी ओवरलोड रिले। नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 16। एट अ डिस्टेंस ऑफ मोर देन डैश अवे फ्रॉम लैंड इट विल बी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द कंट्री अंडर हुच फ्लैग ईच वेसल इज रजिस्टर्ड टू इन्फोर्स द सल्फर कैप। ऑप्शन ए 100 नॉटिकल माइल्स, ऑप्शन बी 150 नॉटिकल माइल्स, ऑप्शन सी 200 नॉटिकल माइल्स, ऑप्शन डी 250 नॉटिकल माइल्स। आंसर विल बी सी 200 नॉटिकल माइल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 17। फ्री फॉल लॉन्चिंग इन साइट और इन वाटर एट लीस्ट वंस इन। ऑप्शन ए एवरी मंथ, ऑप्शन बी 3 months, ऑप्शन सी 6 months, ऑप्शन डी एवरी ईयर। आंसर विल बी बी 3 months। नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 18। What is the minimum capacity of bunker sample bottle to be used as per MARPOL regulations? Option A 200 milliliter, option B 400 milliliter, option C 600 milliliter, option D 800 milliliter. Answer will be B 400 milliliter. Next question. Question number 19. A diesel engine using lube oil with too high viscosity will exhibit. Option A increased starting difficulty in cold weather, option B increased oil consumption, option C thickening at higher operating temperatures, option D minimal friction losses. Answer will be A increased starting difficulty in cold weather. Next question. Question number 20. At what interval should retention quantities to be entered in oil record book? Option A monthly, option B fortnightly, option C weekly, option D monthly. Answer will be C weekly.
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, मेजर अमेंडमेंट्स ऑफ एसटीसीडब्ल्यू 1978 वेयर, ऑप्शन ए 2010 एंड 2020, ऑप्शन बी 1995 एंड 2010, ऑप्शन सी 1980 एंड 2000, ऑप्शन डी नन ऑफ द एबव। आंसर विल बी बी 1995 एंड 2010। नेक्स्ट क्वेश्चन 22, व्हाट इज द मिनिमम कैपेसिटी इन मीटर क्यूब पर आवर ऑफ अ फायर पंप, ऑप्शन ए 20 मीटर क्यूब पर आवर, ऑप्शन बी 25 मीटर क्यूब पर आवर, ऑप्शन सी 30 मीटर क्यूब पर आवर, ऑप्शन डी 40 मीटर क्यूब पर आवर। आंसर विल बी बी 25 मीटर क्यूब पर आवर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल डील्स विद विच ऑफ द फॉलोइंग, ऑप्शन ए ऑयल पोल्यूशन, ऑप्शन बी ग्रीन हाउस गैस इमिशन, ऑप्शन सी पार्टिकुलेट मैटर, ऑप्शन डी ओजोन डिप्लेटिंग सब्सटेंसेस। आंसर विल बी डी ओजोन डिप्लेटिंग सब्सटेंसेस। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24, हाउ मेनी चैप्टर्स आर देयर इन एसटीसीडब्ल्यू, ऑप्शन ए 5, ऑप्शन बी 6, ऑप्शन सी 8, ऑप्शन डी 9। आंसर विल बी सी 8। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, विच सर्टिफिकेट ऑफ द फॉलोइंग इज टू बी रिन्यूड एवरी ईयर, ऑप्शन ए डॉक्यूमेंट ऑफ कंप्लायंस, ऑप्शन बी सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्री, ऑप्शन सी पैसेंजर शिप सेफ्टी सर्टिफिकेट, ऑप्शन डी नन ऑफ द एबव। आंसर विल बी सी पैसेंजर शिप सेफ्टी सर्टिफिकेट। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, कटिंग आउट फ्यूल फ्रॉम द फायर इज कॉल्ड एज, ऑप्शन ए स्टार्विंग, ऑप्शन बी कूलिंग, ऑप्शन सी इनहिबिशन, ऑप्शन डी स्मोथरिंग। आंसर विल बी ए स्टार्विंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, मल्टीपल फायर पंप्स मे बी यूज्ड फॉर अदर पर्पसेस प्रोवाइडेड दैट वन पंप इज, ऑप्शन ए ऑनलाइन टू द फायरमैन, ऑप्शन बी केप्ट अवेलेबल फॉर यूज ऑन द फायरमैन एट ऑल टाइम्स, ऑप्शन सी कैपेबल ऑफ बीइंग कनेक्टेड टू द फायरमैन, ऑप्शन डी रेटेड एट और अबव 125 PSI। आंसर विल बी बी केप्ट अवेलेबल फॉर यूज ऑन द फायरमैन एट ऑल टाइम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, विच सिग्नल इज रिकॉग्नाइज्ड एज अ डिस्ट्रेस सिग्नल, ऑप्शन ए डायरेक्टिंग द बीम ऑफ अ सर्च लाइट एट अनदर वेसल, ऑप्शन बी अ स्मोक सिग्नल गिविंग ऑफ ऑरेंज कलर्ड स्मोक, ऑप्शन सी अ विशल सिग्नल ऑफ वन प्रोलॉन्ग्ड एंड थ्री शॉर्ट ब्लास्ट, ऑप्शन डी इंटरनेशनल कोड सिग्नल पैन स्पोकन ओवर द रेडियो टेलीफोन। आंसर विल बी बी अ स्मोक सिग्नल गिविंग ऑफ ऑरेंज कलर्ड स्मोक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, द इंटरनेशनल डिस्ट्रेस सेफ्टी एंड कॉलिंग फ्रीक्वेंसी इज चैनल, ऑप्शन ए 16, ऑप्शन बी 18, ऑप्शन सी 22 एंड ऑप्शन डी 13। आंसर विल बी ए चैनल 16। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, सोलास कंसिस्ट्स ऑफ डैश चैप्टर्स, ऑप्शन ए 8, ऑप्शन बी 10, ऑप्शन सी 12 एंड ऑप्शन डी 14। आंसर विल बी डी 14 चैप्टर्स।